तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ गन्स के एसएफएक्स के बारे में। मतलब किसी भी तुम मूवीज वगैरह में इसको देखते हो कि एक गन जब चलती है तो वो असल में तो चलती नहीं है, ठीक है, सबको पता है ये बात। तो उसमें कौन कौन से साउंड इफेक्ट लगते हैं, कैसे लगते हैं, उनके बारे में बताऊंगा मैं तुमको इस वीडियो में। हाँ, हालांकि मेरे पास गन वन तो है नहीं। तो सपोज करो तुम कि मेरे हाथ में गन है, ठीक है, इसमें ठीक है, इसमें गन है, ठीक है। अब मैं इसको ऐसे करता हूँ तो साउंड इफेक्ट आना चाहिए ना, नहीं आया अभी आया। आया तो गन है नहीं मेरे पास, तो ठीक है। तो जब मैंने इसको खींचा फिर छोड़ दिया, छोड़ने वाले को बोलते हैं ग्लॉक रिलीज, ऐसे ऐसे करके। मतलब बहुत सारे साउंड पैक्स हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखे हैं, तो उसको डाउनलोड कर लो। अब मैं अगर इसको चलाता हूँ तो भी आवाज आएगी, आवाज आई ना। तो गन तो है नहीं मेरे पास जो मैं VFX लगा दूँ इसमें। तो VFX भी लगाते हैं, मतलब ठीक है, लाता हूँ मैं कुछ। तो ये देखो, ये मेरे पास जो भी है, ठीक है। अब मान लो ये गन है, ठीक है। तो मैं इसको चलाऊंगा, कैसे चलाऊंगा, थोड़ा रिकॉइल करके, जिससे कि जब अगर VFX डाले तो उससे मतलब थोड़ा मतलब रियलिस्टिक, सब कुछ एकदम रियलिस्टिक लगे। तो बस इतना ही था। और इसको लगाना कैसे होता है वो तो तुम्हें पता ही होगा, दिखाई देता हूँ मैं तुमको। तुम्हें कुछ नहीं करना है, बस जब तुम इसको पुल कर रहे हो, रिलीज कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, ठीक है, तो उसके साउंड इफेक्ट है नाम के साथ साथ उसको लगाते जाओ। पुल का होगा, रिलीज का होगा, सबका होगा उसमें, ठीक है। तो उसको तुम्हें बस लगा देना है। जहाँ पे तुम खींच रहे हो, उसको पुल कर रहे हो, वहाँ पे पुल का साउंड इफेक्ट लगा दो। जहाँ रिलीज कर रहे हो वहाँ पे रिलीज का लगा दो। तो बस इस तरह से सब कुछ वर्क करता है मूवीज में। तो फिर वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। बाय।